हेलो दोस्तों, मैं जिग्नेश आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज आपके लिए मज़ेदार वीडियो लेके आया हूँ। अगर आपके बर्ड ब्रीड नहीं कर रहे, आपके बर्ड पेड़ बनाते नहीं है, या तो पेड़ बनाते हैं तो फिर ब्रीड नहीं करते। दोस्तों, अभी तो मौसम बढ़िया है। मैंने कोई मेरी स्थिति में देखा तो 30 डिग्री से नीचे हो गया था, कम हो गया था। दोस्तों, ये तो बढ़िया मौसम है ब्रीडिंग के लिए। दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको शॉर्ट में एक इन्फो दे देता हूँ, बाद में मैं आपको फॉर्मूला बताऊँगा जो जिससे आपका बर्ड 100% ब्रीड करेंगे। मैंने एक्सप्लेन किया मेरे दोस्तों के बर्ड पे, वो भी यूट्यूब के चैनल में है, उसका नाम भी मैं आपको बताऊँगा, मगर शॉर्ट में क्या मैं इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। इसमें 7 से 7 बेबी निकले, आपको पता है, एक क्रीम निकला है, बेस्ट पे निकला है मेरे लिए। दोस्तों, इसमें 9 एज दिए है, 9। दोस्तों, 9 एज, उसमें से 3 बेबी निकल गए और अभी 6 आप एज पड़े है, 6 एज पड़े है। तो उसमें से भी कम से कम 5 से 6 बेबी निकालेंगे तो हो जाएंगे। ये तो 2 पे अलग से इसके बेबी निकल हुए हैं, दोनों मेरे हैं, जो मैं शेयर कर दूंगा, उसे कोई दिक्कत नहीं है। ये मेरा लो बर्ड का पेड़ है। दोस्तों, अब मैं अपने टॉपिक पे आता हूँ। दोस्तों, अगर आपके बर्ड ब्रीड नहीं करते, आपके बर्ड मट्टी में जाते हैं मगर अंडे नहीं देते, मीटिंग नहीं करते, दोस्तों, देसी फॉर्मूला है, आप घर में इसको यूज़ कर सकते हो। मेरे दोस्त है, उसके साथ ये इस्तेमाल किया। आपको पता है, व्हाट्सएप ग्रुप में, और उसको पता है, मैं आपको अहमदाबाद का रिवर है, यूट्यूब से प्यार है, अहमदाबाद का भरत नाम है, उसको मैंने बोला था, उसने भी एक्सपीरियंस किया, और मेरी स्थिति में मैंने जिसको बर्ड शेयर किया था उसका भी ये फॉर्मूला काम किया। उसके बर्ड ने भी 4 से 5 दे दिए और बर्ड के बर्ड ने भी। ओके दोस्तों, और मैं आपको फॉर्मूला बताता हूँ। दोस्तों, आपको एक कुछ दिख रहा है, ये लविंग है। आप सब बोलते हैं कि क्या है, आप रसोई घर में जाके अपने अम्मा मम्मी किसी भी को, सिस्टर भाभी किसी को भी बोलना, मुझे लविंग दो, ये लविंग लेना। बाद में आपको मैं एक एक करके दिखाता हूँ। ये लविंग के ऊपर आप टॉप देख रहे हैं, दड़े जैसा, तो ये भागे, इसको निकाल देना है। जैसे ये मैंने निकाल के रखा है वीडियो के लिए, ऐसा निकाल के उसको पीस देना है। इसको किसी से पीस देना है, पत्थर या तो किसी जैसे भी, ऐसे भी जो पीसता है, ऐसे तो नहीं पीसेगा, किसी से पीस देना, 2 3 4 5 लेके पीस देना। बाद में क्या करना, अपने बर्ड को सॉफ्ट फूड चावल देते हो ना, उसमें डाल देना, उसको पीस के 3 से 5 दिन दोगे, मगर बहुत मत देना। ये देने के बाद ये रेत बहुत देते हैं दोस्तों, ये रेत बहुत देते हैं, इस खाने से रेत बहुत होती है, आपको भी पता है, और ये कड़वा भी होता है, तिकास भी होता है, तो बहुत मत देना। मगर ये अपने बर्ड को रेत पर 100% लाएंगे और अपना बर्ड ब्रीड करेंगे। ये 100% मैं कहता हूँ। जो मैं यूट्यूब के सब्सक्राइबर, मैं व्हाट्सएप ग्रुप में, उसको पता है भरत, वो उसको पर्सनली पूछ सकते हैं कि क्या ये फॉर्मूला काम किया कि नहीं किया। दोस्तों, 100% ये काम करेगा, और कोई मेडिसिन नहीं देनी है, देसी फॉर्मूला है। उसको पीस के चावल में डाल दो,
ये खाएंगे तो 100% बेड पे आएंगे दोस्तों। ओके दोस्तों, आपको मेरी वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, और शेयर कीजिए दोस्तों। मेरा सब्सक्राइब 100% 1000 के आसपास है, तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए दोस्तों। आपको मैं रिप्लाई न दे सकूँ व्हाट्सअप में या तो यूट्यूब में, तो प्लीज़ माफ़ कर देना, क्योंकि मैं जॉब करता हूँ, मैं तो पूरा दिन बिजी रहता हूँ, तो भी टाइम निकाल के आपके लिए थोड़ा वीडियो बना देता हूँ। ओके दोस्तों, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को और भी शेयर कीजिए प्लीज़। मेरे लिए ये तो कर सकते हो आप, मैं आपके लिए ये कर सकता हूँ, तो आप भी कुछ कर सकते हो। ओके दोस्तों, बाय।